हेलो गाइस, मैं हूँ यश और आज मैं दूसरे वाले चैनल के ओनर से मिलने जा रहा हूँ। तो आदि शुरू हो जाओ। हाँ हेलो मैं राहुल हूँ। मैं आदि बस यही बोलेगा। हेलो गाइस, मेरा नाम है अद्वैत पवार और मेरा भी चैनल है अद्वैत पवार और इसके सामने वीडियो लगा देगा तो आपको मिल जाएगा, उसको भी सब्सक्राइब। और ये बहुत ऐसी चीज़ों की बात कर रहे हैं, ऐसे बोला। देखो मैंने इसकी वीडियो देखी तो ये बोला था टावर एक चीज़ है, तो पता नहीं क्या चीज़ है ना। हाँ मैंने वीडियो में दिखा तो इसके वीडियो माइनक्राफ्ट के बड़े अच्छे हैं। अगर ये माइनक्राफ्ट की वीडियो बनाते तो आप उसको ज़रूर देखना, क्योंकि इसके बहुत अच्छे माइनक्राफ्ट वीडियोस आते हैं। ये देखने में जरूर हाँ तो मैं क्या करूँ? अरे नहीं देखता, वो नहीं देख पाऊंगी मैं गेम एक्स रिकॉर्डर है। सो ये आप जो ये वाली गाड़ी देख पा रहे हो, ये वाली गाड़ी मैंने आज ही अभी ली है। अरे यार बाद में अभी दे दो। और ये क्या हो गया हमारा तो चलो गाड़ी अभी भी इंजन ठीक है अभी भी। ये देखो पानी में सकते हैं। हाँ पानी की जरूरत ऐसी कार मैंने कभी नहीं देखी जो पानी में सकती है। बहुत सारी कार देखी मैंने तो। पानी में कभी नहीं देखी मैंने। फ्लाइंग कार जरूर देखी है। फ्लाइंग कार अभी आई भी नहीं है। लोग सोच रहे थे बनाने की, तो अभी सोच भी रहे हैं, अभी बनी नहीं है ना। वो आएगी फ्यूचर में। अब देखते हैं इसकी ड्रिफ्टिंग देखोगे इसकी। देखो मैं ये वाली वीडियो देखी। हाँ ये स्ट्रेस की ऐसे इसकी वाली ना, इसकी अच्छी है आती है। अभी मत लगा देना, हमें इसका भी ऐड आ जाएगा। इसका नाम क्या है वीडियो का? आदि क्या है? अरे नहीं, उसके नीचे क्या लिखा है उसका नाम? हाँ ये वाली ये उसका चैनल है, तो वो देखिए हमारा। मैंने पता नहीं, वो मुझे जानता भी होगा। अच्छा अरे पागल हो रहा है। अरे वीडियो अच्छा झूठा दिखा, इस गलती ढंग से कुछ नहीं होता। पटाखे के गन है? नहीं, हाँ पटाखे वाले। हाँ लेकिन अभी दिवाली आने बहुत टाइम है। अभी हो गया नहीं, मेरे बर्थडे पे कर सकते हैं। वाओ अब देखो इसका ड्रिफ्टिंग मोड। लड़ाई मत करो यार, मेरे यूट्यूब पर पहले खराब हो जाएगा। अब मैं दिखा रहा हूँ इनके ड्रिफ्टिंग, तुम लोग भी देख लो। ड्रिफ्ट मोड ऑन, ओके। सो ये स्टार्ट। अभी वो चैनल क्यों देखना है? माइक वो भी रुक गया। गाली सुशील के बारे में सुशील के बारे में इसी जैसे नहीं लगे भाई माही शर्मा। सुशील के बारे में नहीं, वो तो मेरी भाई मेरा वो है क्या बोलते लिखने में आता है। कल इसको मोबाइल देखना है, आप वो इशारा कर रही है। वाओ भाई, अभी तुमने इसकी ड्रिफ्टिंग नहीं देखी ना? अरे मेरा आईडी में मेरा वीडियो देखो, सब्सक्राइब। तुम ये सारे वीडियो देख पाओगे अभी वीडियो आ जाएगी, देखना। मेरी ड्रिफ्टिंग मोड इतना ड्रिफ्ट करना पड़ता है। देखो एक चलाता हूँ, देखो कैसे देखना है। और जो इसको ड्रिफ्ट दिखाऊँ, ये
देखो प्लेन चल रहा है। वो प्लेन में जा सकते हैं। नहीं रुको मैं इसको मैच करूंगी। प्लेन में फिर लैम्बोर्गिनी। लैम्बोर्गिनी मैं प्लेन से तेज चला सकता हूँ। ड्रिफ्ट मोड मजा आया ना। वो नहीं टूटने जा रहा है भाई। मुड़ रहा है लेकिन प्लेन नहीं आसमान में देखोगे तो ओह टूट गया गाड़ी। ओह नो ये लाग गई मुझे। अरे मुझे टूट गई। मैं डिप्लॉय करूंगा। क्यों ये तो नहीं वो पैसे रिपेयर करने के पैसे लगते हैं। भाई कितना ज़्यादा ड्रिफ्ट मार रही है। चलो मैं रिपेयर करा दूँ। मुझे रिपेयर से ज़्यादा कुछ नहीं ठीक है नीचे आती है। ये वाली इसकी ड्रिफ्ट मोड बहुत बेकार है यार। कितना ड्रिफ्ट मारती है वो ड्रिफ्ट मोड। ये ऊपर से जब अभी वो नहीं इतना छोटा सा प्लेन। हमें गाड़ी बहुत तेज चल रही है। अब क्यों मैं क्या कहूँ जी। हम ऐसा करेंगे इसे कौन सी है। ये करूँ नहीं चाहिए वेट कर दी। 10 मिनट से कभी नहीं निकलेगा। मैंने मैं भी नहीं डाल सकती दोनों। एक साथ माय गॉड भाई मैंने प्लेन को रोक दिया। ये गाड़ी चलाने को अच्छा है, लेकिन बस नहीं है। ओ माय गॉड तो तेज। और यार और भी तो बेकार है यार। ये गलत बात है। पूरा प्लेन उड़ गया। हम तो कितने पीछे रह गए। यश भैया मेरे साथ में एक बार जूम मीटिंग करना है दोनों। अब मैं तुम्हें कॉल करती हूँ। ऐसे जूम मीटिंग करते हैं। अभी मैं किससे करोगे जूम। ओए बहुत ज़्यादा घूमने वाली। तो चलो अगली वीडियो के बाद में डालेंगे। क्या करेंगे ये बुरी बात ही है। तो क्या हुआ मेरा देखो। तो फ्रेंड्स अब मैं इसका अगला पार्ट कल ले आऊँगा। तो आज के लिए बाय टाटा सी बाय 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 बाय। मेरी तरफ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ठीक है। और ऑफ नहीं हुई। ओके फ्रेंड्स बाय बाय एंड अब भेज दो वीडियो। बाय फ्रेंड्स। पॉज नहीं हो